पहले जैसा कि पूर्व निर्धारित है व्यास जी की कविता सुनाऊंगा, तो मैं अशोक चक्रधर नहीं हूँ, मैं गोपाल प्रसाद व्यास हूँ। ये मानकर उनका मान रखिएगा। मान रखें। मैं उनकी ब्रजभाषा की एक कविता सुनाता हूँ, क्योंकि तो हरियाणवी लिखी नहीं उन्होंने, अन्यथा ये हरियाणवी वाली सुना देता। व्यास जी की ये कविता मैंने बताया था कि रबड़ी मालपुआ प्रसंग, जनपद की दुकान वगैरह वगैरह कल्लोलिनी के वक्त जिक्र किया था। रहबे कू घर को मकान होए अट्टादार, अरे तर जाएंगी तुम्हारी सातों पीढ़ी तर जाएंगी, सुन लो। रहबे कू घर को मकान होए अट्टादार, हाथ सिलबट्टा पे उछट्टा दे हिलत जाए। सिलबट्टा पे क्या घुटा जाता है जानते हैं ब्रिज में? सिलबट्टा पे उछट्टा दे बंगइए आजा। रहबे कू घर को मकान होए अट्टादार, हाथ सिलबट्टा पे उछट्टा दे हिलत जाए। द्वार बंधी गैया होए, घर में लुगैया होए, बंक में रुपैया होए, हौसला खिलत जाए। ऐसे दो चार मत बजाएगी, बजाएगी तो ढंग से बजाएगी। व्यास कवि कहें चार भैयन में मान होए, व्यास कवि कहें चार भैयन में मान होए, देहू में जान होए, दंडहू पिलत जाए। रोज नाम चामे रोज रोज ओज आतो रहे, ऐसी करो योजना की भोजना मिलत जाए। भोजन में भात होए, घी सो मुलाकात होए। भोजन में भात होए, घी सो मुलाकात होए, दही बीरो बूरो साथ होए। भोजन में भात होए, घी सो मुलाकात होए, दही बूरो साथ होए। दार अरहर की, अरहर में पॉज लेके बोलते थे। दार अरहर की हरो कछु साग होए, चटनी की लाग होए, फूले फूले फुलका परोसे जाए घर की, परोसे जाए घर की। व्यास कवि कहें रबड़ी जो मिल जाए कहूं, फिर हमें चाहना न विधि की हरिहर की। योजना बनाओ तो बनाओ जामे, खीर घुटे पूरी खाए कौन, बात मालपुआ तर की। छोरा छोरी थोड़े हों, कारे ना है गोरे हों। गोविंद जी है, रत्ना है, और कितनी गोरी तो जुबा है जो आगे देखने जा रही है हिंदी भवन के काम को। छोरा छोरी थोरे होए, कारे नाही गोरे होए, ब्याह के निहोरे होए और हम नट जाए। ब्याह के निहोरे होए और हम नट जाएं, मामले निपट जाएं आपस के, आपस में वैद और वकीलन के छल छंद छट जाएं। व्यास कवि कहें बोट बारे सारे घेरे रहें। अंतिम है उनका। व्यास कवि कहें बोट बारे सारे घेरे रहें और हम विचारन पे अपने डट जाएं। झूठ फट जाए, फूट फट जाए, झूठ झट जाए भारत सो, और खाइयां अनेकता की एकता सो फट जाए। कहां घुमा के वो लक्ष्य तक लाते थे कि देश में एकता के द्वारा अनेकता की खाइयां पट जाए। ये लंबा रास्ता अख्तियार करते थे कविताओं में, और अंत में ऐसा सूत्र छोड़ देते थे। अब मेरी कविता भी मैं सुना देता हूँ, पहली बार सुना रहा हूँ ये कविता।
और ये आदरणीय व्यास जी को किसी मंच पे ये समर्पित है, क्योंकि इसने भी कहा कि शब्द के तो अनेक अर्थ होते हैं, मुझे बूढ़ा मत कहो, और भी शब्द पर्यायवाची हो सकते हैं। तो एक हमारे मित्र थे राजपाल जी सर, वो आए ब्रज भूमि से, दिल्ली में रहने आए, तो उन्होंने एक शब्दकोश खरीदा अंग्रेजी का, अंग्रेजी शब्दों का हिंदी अनुवाद जिसमें हो, हिंदी अर्थ हो। तो वो उनकी किताब हाथ में रहती थी और उनका ये मानना था कि शब्दकोश पढ़ने से उन्हें अंग्रेजी ठीक हो जाएगी। हर दिन 10-15 शब्द अकारादि क्रम के देख लेते थे। तो मैंने उनसे कहा, राजपाल भैया, ये शब्दकोश पढ़ने से कोई भाषा अच्छी होगी नहीं, अंग्रेजी की किताबें पढ़ो तब तो होगी, शब्दकोश में इतना दम नहीं। तो शब्द जब तक दूसरे शब्द से दोस्ती नहीं करेंगे, और तुकांत में आप देखिए कैसे शब्दों की मैत्री हो जाती है। तो एक चीज है थिजोरस, जिसको समांतर कोश कहा जाता है, और व्यास जी कविर मनीषी परिभू स्वयंभू कह के शब्द की महत्ता को मानते थे। तो मैं वो कविता कि कवि का मस्तक एक थिजोरस होता है, ये इस कविता का भाव है। कवि सम्मेलन की कविता नहीं है, आपकी कविता है, और इसमें मैं बिल्कुल अनुरोध नहीं करूंगा कि आप ताली बजाएं, ऐसा कुछ करें। ये आपका धन्यवाद योग्य कार्य है, तो मैं प्रारंभ करता हूं। शब्द एक चेतना। अच्छा, इसमें क्या है, ये दरअसल नृत्य नाटिका के तौर पे रमा जी आप बैठी हुई हैं, आपको स्क्रिप्ट दे रहा हूँ और प्रशंसित करके बता रहा हूँ। यहाँ वृहत है और पात्र भी बड़े अजीब व गरीब किस्म के मिलेंगे आपको इसमें। तो इसमें रैप भी है, भजन भी है, और तरह तरह की चीजें इसमें आएंगी। शब्द एक चेतना है, शब्द एक होश है, शब्द एक चेतना है, शब्द एक होश है, सारे ही शब्दों से बना एक शब्दकोश है। शब्दकोश में कैदी से बैठे हैं सारे ही शब्द, अकारादि क्रम ABCD में कतारबद्ध, हिलते हैं न डुलते हैं, न मिलते हैं न जुलते हैं, सूम साम से हैं किसी से भी नहीं खुलते। कैसा शब्दकोश है जहां हर शब्द बेहोश है। कैसा शब्दकोश है जहां हर शब्द बेहोश है, क्योंकि सगे सहोदर इनके सारे बिछुड़ गए सब बंधु सखारे, शब्द यहाँ निर्जीव पड़े हैं, ध्यान किसी ने नहीं रखा रे। शब्द हैं, शब्द हैं, शब्द हैं, और अंतिम पंक्ति आपको अच्छी लगेगी, शब्द हैं, शब्द हैं, शब्द हैं। डिक्शनरी में तो प्यारे शब्द ये निशब्द है। डिक्शनरी में तो प्यारे शब्द ये निशब्द हैं, शब्द है, शब्द है, शब्द हैं, शब्द ब्रह्म, शब्द सत्य, शब्द एक नाद है, हर्ष है, विषाद शब्द नदी का निनाद है, हंसना मुस्कुराना, रोना सन्न या प्रसन्न होना, नफरतों का कोना कोना, प्रेम की माला पिरोना, शब्द शब्द जानता, सारी वस्तु सारे वेश, कोई दिशा कोई देश, नाम सभी का विशेष, हो न क्लेश का निवेश, शब्द शब्द मानता, शब्द है, शब्द है, शब्द है। हम तो कवि हैं जी, कवि की एंट्री होती है। हम तो कवि हैं जी, अपने अंदर तो नौ के नौ रस हैं, जो भी चाहो जी शब्द चुन लो तो खोपड़ी में थिजोरस हैं। दिल दिमाग की सारी बातें मन की आंखों से पढ़ लेते, दृष्टा सृष्टा कविर मनीषी फौरन नए शब्द गढ़ लेते। एक और करेक्टर आता, चला ढूंढने नया शब्द अपने कुनबे के बाशिंदों को, मरणासन्नों को, जिंदों को, उस कुनबे के कारिंदों को, अर्थ पारखी कविर मनीषी लगा निरंतर शब्दों के घर बना रहा है। रूठे टूटे शब्दों को भी घर आ जाओ मना रहा है। शब्दों के भावात्मक सहचर कहाँ छिपे हैं कवि ने खोजा, भावों की चुंबक ने खींचा, आजा मिलकर मेरा हो जा। एक शब्द के मन में कितने अर्थ समाये, उनको ढूंढा। किन शब्दों ने कहां कहां परिवार बसाए, उनको ढूंढा। यौवन का सावन से नाता, सावन से झूलों का नाता, झूले से फिर झोटा आया, चुनरी आई, गोटा आया, चंपा के संग जूही चमेली गेंदा और मालती आई, ममता नजर डिठौना बचपन पलना पुत्र पालती आई। नई कल्पना ने फिर अंदर ली अंगड़ाई, बिंब बनाई, उन बिंबों के भावों की ध्वनियों से कुछ प्रतिबिंब बनाए। फिर एक अधूरी आता है, कवि उद्भट है, कवि उद्भट है, कवि है कर्मठ,
उसका मस्तक शब्दों का मठ, जोड़ रहा है शब्दों से शब्दों का नाता। उसके अंदर कंप्यूटर में सारा डेटा भरता जाता। फिर संत मंडली ले आई यार, शब्द खेवैया कवि ने भैया, शब्द शब्द को बांधा, कवि ने शब्द शब्द को बांधा। अनुसंधानी है लासानी, ज्ञानी अगम अगाधा, नहीं पड़े शब्दों का टोटा हो न सृजन में बाधा, पूर्ण तोष संतोष प्राप्त हो नहीं अधूरा आधा। नहीं पड़े शब्दों का टोटा हो न सृजन में बाधा, पूर्ण तोष संतोष प्राप्त हो नहीं अधूरा आधा। कवि ने शब्द शब्द को बांधा, कवि ने शब्द शब्द को बांधा। एक वाचक कहता है, दिवस न देखा रात न देखी, नया शब्द कुल कोश बनाया। मैंने नया शब्द दिया है थिजोरस के लिए। दिवस न देखा रात न देखी, नया शब्द कुल कोश बनाया। शब्दों के संग करी तपस्या, दिया हमें अपना सरमाया। शब्दों की बेजोड़ संपदा, जोड़ जोड़ कर रख दी प्यारे। कविता बनकर शब्द बनेंगे मानवता के सदा सहारे। झरना आंखों से बहता है, कवि कहता है इन्हें पहुंच ले। कवि कहता है इन्हें पहुंच ले, मेरे शब्द ये अल्फाज देख ले सारा समाज, डूबते को सहारे की नौका है रे। गीत दें मल्हार दें, प्रेम की फुहार दें, शब्द कारोबार दें, शब्द रोजगार दें, प्यार का व्यापार दें, वाणी को सिंगार दें। व्यास जी अगर दे दें तो छंद अलंकार दें, भाषा में निखार दें, स्वरों और व्यंजनों का चौका है रे। डूबते को सहारे की नौका है रे। बेटर एक्सप्रेशन से, अपने इंप्रेशन से नाम ज्यादा पाने का, सबसे आगे आने का, फ्यूचर बनाने का मौका है रे। डूबते को सहारे की नौका है रे। शब्द मन चाहे मिले, अर्थों को चौराहे मिले। शब्द मन चाहे मिले, अर्थों के चौराहे मिले। जिंदगी का धागा धागा बुनने को जुलाहे मिले। कॉन्फिडेंस हाई का, जल्दी से सुनवाई का, बात में गहराई का, दिल में सच्चाई का, प्यारी पुरवाई का झोंका है रे। डूबते को सहारे की नौका है। शब्दों की गैलेक्सी से अब भरा आसमान है, शब्दों की गैलेक्सी से अब भरा आसमान है। चुन ले ये सितारे प्यारे, काहे परेशान है। मेरे शब्द ये अल्फाज देख ले सारा समाज, डूबते को सहारे की नौका है रे। कभी फिर भागता हुआ था, रुकूंगा नहीं मैं इधर, थकूंगा नहीं मैं ब्रदर। शब्दों का ये हौसला, मेरे अंदर हौसला। शब्दकोश शब्दों से फुल है, मगर मेरा शब्द कुल कोश अतुल है। खोपड़ी का थिजोरस ये वंडरफुल है। अघोरी कहता है, अरे ये वंडरफुल नहीं, वंडरफुल है भाई। लो शब्दों की आंधी आई, लो शब्दों की आंधी आई। इन शब्दों से हैप्पी हैप्पी हिंदी है रे। दुनिया के माथे की स्वर्णिम बिंदी है रे। एक समर्पण पूर्ण साधना है कविताई, ये मत भूलो मत भूलो। शब्द शब्द की सीढ़ी चढ़कर छू लो, आसमान को छू लो। अघोरी कहता है, छू लो आसमान को छू लो। अब यहाँ कविता पे अंत में मैं क्या कहना चाहता हूँ और कवि क्या कहता है, व्यास जी क्या कहते हैं। बैगिंग के बैग से या बोरो करी बोरी से, बैगिंग के बैग से या बोरो करी बोरी से, दूसरों के चिंतन के चारे की चोरी से नहीं नहीं कभी नहीं। कल्पना स्वयंवरा से, भावना की कंदरा में, ज्ञान की वसुंधरा से, काव्य की परंपरा में झूलो झूलो आसमान छूलो छूलो, आसमान छूलो छूलो। शब्दों की उड़ान देख के सभी स्तब्ध हैं। थैंक यू कविराज, आज हम तुम्हारे शब्द हैं। थैंक यू कविराज, आज हम तुम्हारे शब्द हैं। तुम भी कवि, अरे हम भी कवि, ये भी कवि, वो भी कवि, जो नहीं था सो भी कवि, और मैं तो कवि हूं ही। अंतिम पंक्ति है, मैं तो कवि हूं ही। श्रोता तू भी तो एक कवि है रे।